न्यू ब्लॉग। आप आज कोई ट्रिप नहीं है, कोई मीटअप नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ना किसी के साथ राइड है, ना सोलो राइड, ना ग्रुप राइड, कुछ नहीं है। आज ट्यूसडे है, तो ट्यूसडे को मेरा ऑफ रहता है, तो मुझे गाड़ी में कुछ मॉडिफिकेशन करवाने थे, कुछ ग्राफिक चेंज करवाना है, इसका टायर चेंज करवाना है और सीट कवर बच्चों ने फाड़ दिया वो चेंज करवाना है। तो आज टाइम निकाल के इसको करवाएंगे, क्योंकि काफ़ी दिक्कत आ रही है इस चीज़ में। और मेन इसका हॉर्न भी चेंज करवाना है। बाइक क्या ख़तरनाक है यार, पत्ती है उसका, ओवरटेक कर रहा है। दोपहर के 3:30 बज रहे हैं भाई, बहुत गर्मी है। सोचा था कि आज गर्मी नहीं हुई थी ना, तो कल रात का प्लान था कि गर्मी अगर धूप नहीं निकली तो राइड करेंगे। अब धूप इतनी तेज़ है तो राइड करने का मन ही नहीं कर रहा था। तो बस ये थोड़े से काम करवाने थे नेक्स्ट स्टेप के लिए, टायर भी चेंज कराना था, तो सोचा आज ट्यूसडे करा लेते हैं। और मैं बेसिकली C8 का टायर ही लगवाऊंगा अपनी बाइक में, जो मैंने लास्ट टाइम मेरा C8 ही चल रहा है, काफ़ी अच्छा है और मेरे को सही लगता है यार। अब वैसे कंपनी तो ज़्यादा है, MRF है, JK टायर है, अपोलो है, C8 है, तो बेसिकली मुझे C8 पसंद है। और अपने मेरे ख्याल से 150 अराउंड 60 नंबर है इसका, तो टायर नंबर ये भी है, मेरे को याद है, वरना पीछे लिख ही रहा है। तो सबसे पहले कराएंगे इसका हम सीट कवर चेंज, और थोड़ी सी है ना सीट को सॉफ्ट भी बनवाने की कोशिश करेंगे, नई सीट बनवाएंगे, क्योंकि ना लॉन्ग रूट में ना भाई दर्द कर जाती है। समझ रहे हो ना, बस यही है बैक, क्योंकि इसकी जो हार्ड है बहुत सीट भाई। चलो यार, ट्यूसडे के दिन भी इतना रश है। आपको ना ऐसे लोग ज़्यादा मिल जाएंगे। ये देख रहा है भाई, इसके पास हेलमेट है, पहनेगा नहीं, इसे हाथ में लगा रखा। आगे अभी पुलिस वाला खड़ा होगा, देखो अभी लगाएगा ये, अगर लगाता तो याद रहती है देखो। उसने हाथ में हेलमेट रख रखा है अपने। तो मैं इन्हीं से ही अपनी बाइक के कवर लगाता हूँ। यहाँ से देते हैं टर्न। ये चीज़ हो जाती है, जहाँ पे गाड़ी खड़ी कर दो वहाँ पब्लिक। ओ भाई, और कौन सा वाला भाई? बड़ी छूटेगी ना, चटकन आएगी। ये क्या रुपये मीटर है? ये मीटर में फिट होगा या सीट पे? ये दोनों पे करवाना, आगे पीछे दोनों पे। 300 रुपये का पड़ेगा, ये 150 रुपये का पड़ेगा, ये भी 150 रुपये का पड़ेगा। तो वाला लगाया, सही पैसे लगा लो इसके। एकदम जायज़ बता रहा हूँ आपको। जायज़ नहीं है, 300 रुपये तुमने बताया, आपसे तो बार्गेन करवा यार। ये तो पता है, हमें भी पता है यार, पहली बार कोई लगवा रहे हैं। वाली बात तो सही है, कपड़ा बढ़िया है। और 300 रुपये में लेके मेरे को थोड़ी स्पंज और लगवानी है सीट में, क्या हो गया स्पंज करके है, चुभती है बहुत। ये चुभती होगी? हाँ, थोड़ी सी हार्ड है बहुत, इसे सॉफ्ट करवानी है आगे, इस चीज़ को याद रखना, ठीक है। ये तो बात हो गई है। एक तो ये वाली फॉर्म लगवा रहे हैं, सॉफ्ट है यार, ये बहुत हार्ड है यार हमारी सीट। हमें पता है, हम लंबी ट्रिप करते हैं तो उसमें मिट्टी ख़राब हो जाती है। बैक्स हो गई ड्यूट। इसमें ना थोड़ा सा ये चेक करना है यार, पीछे की लाइट नहीं जलती यार इसमें। पीछे की लाइट के दोनों सॉकेट आ रहे हैं, ये सेट करवाऊँगा मैं आज, चेक करवा के। ये बन रहा अपना कवर, कुछ टाइम में कवर सेट हो जाएगा, उसके बाद हम लोग उसको लगा के देखें कैसी लगती है अभी। तो फाइनली कवर लग चुका है और सीट भी सॉफ्ट हो चुकी है काफ़ी और सही लग रही है। अब रह गया इसका थोड़ा सा काम पीछे का, उसको करवाते हैं, टायर चेंज करवाते हैं, निकलते हैं यहाँ से। कितने हो गए? 300 रुपये हो गए। सो भैया की दुकान है विशाल सीट कवर,
ये है DS कॉलेज के बिल्कुल सामने। इनसे आप अपनी बाइक के किसी भी चीज़ के सीट कवर चेंज करा सकते हैं। चेंज करा के हम लोग निकलते हैं यहाँ से। काफ़ी रश है यार, आज तो गर्मी बहुत है यार। तो क्योंकि हमारे पास कल का टाइम नहीं है, कल हमें शॉप पर जाना है, फिर नेक्स्ट डे उसके बाद छुट्टी है, तो हो सकता है कुछ लंबा प्लान कर लें या कहीं ट्रिप बना लें। तो इसीलिए मेरे को ये सारी चीज़ें करानी है आज ही के आज ही, क्योंकि इसका एक तो हॉर्न चेंज कराना, बहुत बेकार हॉर्न है गाड़ी के हिसाब से। स्टैंड ऊपर कर ले भाई, स्टैंड ऐसा ही है। ये ह्यूमैनिटी होती है बाइकर्स की। हम आ चुके बस स्टैंड पे। बस स्टैंड से काफ़ी भीड़ है यहाँ पे यार। हाँ, हमेशा रहती है, बस भीड़ इसकी वजह से रहती है, ऑटो की वजह से। ये ऑटो वाले, ये बैटरी रिक्शा वाले उल्टे सीधे पार्क करते हैं, चलाते हैं, ड्राइव करते हैं। भाई स्किड कर रहा है तो गर्मी। अब चलते हैं टायर चेंज करवाने, और फ्यूल है भी हमारे पास 30 वाला। यहीं से निकलेंगे हम लोग यहाँ की बाइक मार्केट पे। यहाँ आप अपनी बाइक की सर्विस करा सकते हैं ऐसे लोकल पर। काफ़ी अच्छे यहाँ आपको वर्कर मिल जाएंगे, मिस्त्री जिसे हम बोलते हैं। काफ़ी बड़ी मार्केट है, लाइक करोल बाग, जैसे करोल बाग में ऐसे ही यहाँ पर है। यहाँ से निकलते हैं थोड़ा सा। टायर हमने देख लिया है, हमारा टायर रखो था, हमने 3 दिन पहले बात कर ली थी। ये नहीं है, 30 नंबर वाला है, तीसरे वाला। ये है C8 का टायर, और इसका ये C8 रैप, और किस तरह ये होता है नंबर इनका 15/16 R116 MC66। क्या कॉस्ट है भैया इसकी? लेस वेस कुछ नहीं होगा भैया? हाँ देख लो। वो दे मोटर से जो है, चलो आज एक लास्ट आउट बन आउट मारेंगे इसमें, फिर चेंज कराएंगे टायर। उन्होंने लिख के दे दिया। और इसकी वो दे दिए, दिक्कत कर रहा है कट पे, ये का टायर क्या? अरे वो जो आती है हवा बने, वो पुरानी काम कर जाएगी, नहीं करवानी पड़ेगी हैं? ठीक है भैया, मैं बताऊंगा। सो यहाँ से ले लिया टायर। यहाँ से टायर लेने के बाद दूसरी जगह चेंज करवाना है, और लगभग 1 घंटा हो गया घर से निकले हुए, गर्मी के हमारा बुरा हाल है। भैया इसका बिल बना दिएगा, बिल ज़रूर लें किसी भी चीज़ का। 150 60 17 C8 जूम रेडियल 3 105 70 8 17। चलो 2 लड़के आए हुए थे, इसका दे मोटर से निकलवाते हैं, चलते हैं। कौन सी आई थी? वो थी स्विफ्ट थी शायद, कर दिया था एडवर्टाइजिंग। ये रहा अपना बिल। ये जो बिल है अपने नाम पर है, ये पड़ा है 3900 रुपये का, और अभी हमें पड़वाने के से 100 रुपये देने पड़ेंगे, तो 4000 का पूरा टायर पड़ेगा। निकलते हैं यहाँ से, अब इसको देखते हैं कैसे कैरी करना है। और भाई ये खड़ी, आज इसको नए शूज़ मिलेंगे। सो टायर को हमने पहन लिया है, और यहाँ से निकलते हैं इसको चेंज करवाने। हम लोग मशीन से चेंज कराएंगे इसको, वैसे हाथ से भी करते हैं, मशीन से वो बेटर रहता है। और मुझे अपना अलाइनमेंट भी चेक कराना है व्हील्स का, तो दोनों काम भी करवा लूँगा हाथ के हाथ, कि व्हील्स का अलाइनमेंट भी चेक हो जाएगा। और इसमें वो जो ना थोड़ा सा मेरे को ऐसा लगा है, मेरी अलाइनमेंट जिसे कहते हैं यार, आप समझ गए होंगे जो बाइकर्स होंगे, और नहीं जो नहीं सब बाइकर्स नहीं है। अलाइनमेंट होता है, एक रेशियो होता है, एक व्हील्स के बीच में जो कॉम्बिनेशन होता है ना, ये इट्स लाइक दिस, कि ये ख़राब तो नहीं है। तो मेरे को आगे दोनों तरफ अलाइनमेंट चेक कराना है कि मेरा अलाइनमेंट ठीक है या नहीं है। यहाँ से आज काफ़ी रश है यार, क्योंकि फेस्टिवल ऑन द हेड है, और रक्षाबंधन भी है। तो रक्षाबंधन के मौके सबको रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं, एंड हैप्पी रक्षाबंधन टू ऑल ऑफ यू। लगता है यहाँ पे एक्सीडेंट हो गया।
हुआ कैसे ये नहीं पता। अपोजिट डायरेक्शन में स्कूटी और वो खड़ी है। तगड़ा हुआ था एक्सीडेंट। मतलब हमारे टाइप पे जब भी हम फ्लोटो प्लगिंग करते हैं एक्सीडेंट हो ही जाते हैं। चलो हम निकलते हैं, हमें तो अपनी गाड़ी का टायर चेंज, क्या पता साला हमें ही पकड़ ले कभी भी। ये चीज़ें मेरे साथ बहुत होती हैं। कर दो सेट, चलो। आगे ये एक शॉप और जगह सब हाथ से करते हैं। मेरे को ना मशीन से ही चेंज करवाना था। मशीन से काफ़ी इजीली हो जाता है और टाइम भी स्पेंड नहीं होता ज़्यादा। पर यहाँ ना चलो सामने लगा दें गाड़ी, एक बार बर्न आउट कर दूँ। इस पे एक्सेल लगेगा और यहाँ पे जमा देना बोल लगा के मारो बड़े ज़्यादा तो टाइम होगा। आ रहा भाई तो आ रहा। ये होती है इनकी टायर उतारने वाली मशीन से टायर उतारने में काफ़ी ईजी रहता है। आपको दिख पाता हूँ। हुआ कि ना ना चढ़ाऊंगा ना बस लाओ यार लाओ सही nha đồ nha mua hả gì nha đồ nha đồ cho nó sụp luôn rồi giờ rồi हवा बंद करो जल्दी आ जाओ एकदम ऊपर लेवल फुल
जाऊँ चलो। इतना ईजी था डाल लेना और निकालना कितना मुश्किल होता है, ये आपने खुद देख लिया। निकालने में 10-15 मिनट होगा, डालने में 1 मिनट लगा। दवा पड़ेगी होगा काम खत्म। अपनी गाड़ी में नया टायर पड़ चुका है, काफ़ी देर लगी से पड़ने में, बेहतरीन लग रही है। अब ऐसा कुछ काम रह गया, भैया ने टायर लगा दिया है और ये भी आज परेशान हो गए और बड़ी मुश्किल से टायर लगाए। तो चलते अब यहाँ से टायर पड़ चुका है, 2 काम हो चुके, तीसरा काम रहेगा ग्राफिक का, वो करवाते हैं। देखा यहाँ खड़ी करने का नतीजा। चलते हैं नए एक और काम करवाते हैं। टायर चेंज करवाने के बाद तो अलग ही चल रही है गाड़ी, बिल्कुल लग ही नहीं रहा कि पीछे का टायर ज़मीन पर है, ऐसा लग रहा है हवा में उड़ रही है। ये टायर चेंज करवाने के बाद काफ़ी स्मूथ भी चल रही है, ऑयलिंग हो गई इसकी। अब रह गया ग्राफिक्स का काम, वो करवाते हैं, फिर निकलते हैं यहाँ से। दोबारा इसी में ही आ गए हम लोग। फ़ोन आ रहा है, फ़ोन पे बात करते हैं। बढ़िया अपनी गाड़ी। हम आ चुके हैं अपनी गाड़ी में, ये पीछे के इंडिकेटर लगवाने हैं। थोड़ा सा हमने एक नया स्टीयरिंग लिया है और इसमें हज़ार्ड लगवाएंगे और सब कुछ करते हैं। अच्छा कैसी लगती है अपनी। 2 hours later. आप देख सकते हैं भाई पूरा टाइम निकल गया यहाँ पे। कै बजे आया था और कितने में अभी भी काम पूरा नहीं हुआ, इसमें अभी भी लेमिनेशन बाकी रह गई है, वो मैं कल आके कराऊँगा। और अभी मैं यहाँ से निकलता हूँ, बाकी कल जो भी काम रह गया उसे करा के पूरा आपको दिखाएंगे और पूरा एक सेटअप बताएंगे भाई क्या खर्चा आ गया, हमने क्या क्या लगवाया है इसमें। अभी चलते हैं। 1 day later. पूरा दिन निकालने के बाद अब टाइम मिला है कि हम अपनी बाइक को ठीक करा लें। मतलब अब मैं जा रहा हूँ उसकी नंबर प्लेट चेंज कराने, जो मेरी HSRP वाली नंबर प्लेट है वो आ चुकी है, उसके लिए काफ़ी झंझट हुआ था। अभी मेरी बाइक में ABS नहीं है तो थोड़ा सा ब्रेक देख के लगाने पड़ेंगे। ABS तो ठीक है, मैंने अब बाइक ना स्किड होती है बिना ABS की। तो अभी मैं जा रहा हूँ, क्या कहते हैं, आपको बताया था जस्ट मोमेंट पहले कि इसमें HRS वाली नंबर प्लेट लगानी है। और वो हमें जो मिला है, अपॉइंटमेंट मिली थी, हमने अपॉइंटमेंट पहले ले रखी थी 1.5 महीने पहले। मैं अभी आया भी था, मैं ना उसकी एक अपॉइंटमेंट स्लिप थी वो लानी थी, वो भूल गया था। अब हम अपॉइंटमेंट स्लिप को लेकर आया हूँ। दैन इसके पास जो ये शिवा बजाज करके है, मैंने यहीं पे अपॉइंटमेंट ली थी, मतलब जो भी मेरा अपॉइंटमेंट यहाँ से है, इस वाली गली में इसको जाना है अंदर। और हम लोगों को यहीं लगवानी है। भैया नंबर प्लेट दी। सब लोग भाई देख रहे हैं इस बाइक को। नहीं हो जाएगी, कावल हटा दो 2 आदमी में। सो अपनी नंबर प्लेट आ चुकी है और भैया लगा रहे हैं। लगाओ। दो
वेव आगे लगा देते ना, ये आगे कवर के भाई वो ये गाना यानी ब्लेड अरे दोबारा वो करवा देते अगर आए तो नंबर पे भैया फोटो खींच रहे हैं। काउड लगवा लिया है, रात को ही लगवा लिया था इसे, और अब इसको बस वॉश करवाना है, फिर इसको ले जाना है, देखते हैं थोड़ी सी वॉश हो जाए। रातों को मैं लोकेशन चेक कर रखी है, कौन सी लोकेशन पे उसके सिनेमेटिक व्यू लेने हैं, तो निकलते हैं यहाँ से अब पूरे काम हो। और हम आ चुके हैं अपनी फेवरेट प्लेस पे, और यहाँ पे हम करेंगे इसका सिनेमेटिक वीडियो शूट। तो मुझे बताया मेरे को कैसे करना है भाई।